started and what was the opportunities which we saw in terms of ramping up this brand, and what was the criteria for selecting this category. So as you are aware that jewelry, or be it real or be it artificial, has always been an important part of personality of a man or woman. And it's important to have right kind of right set of jewelry selected. And as we are getting more and more conscious about the fashion, the Prashant ji, sorry to interrupt you. Please on your video, please. Sure. Yes, sir. Thank you. Yeah. So as I was mentioning that the fashion consciousness, as we saw increasing, it was important for us also to have those categories lined up and have those categories, built in our portfolio, so that whatever perception was made about the imitation jewelry, that can be converted into fashion jewelry per se. So when I say this, it means that in the initial time or in the initial phase, or historically, the fashion jewelry was regarded as an imitation of gold or diamond jewelry, and the perception was that these jewelries are made up of cheap raw material, which was not comfortable with your skins. Lot of skin problems were reported due to the cheap quality material used. So those perceptions, we took as an opportunity. And most importantly, we found out that the fashion jewelry market in this country was mostly in the hands of unorganized sector, and there was hardly any brand who was, into this category and who was selling the fashion jewelry either online or offline under a brand space. That's how we thought to start the journey with that branded segment into the fashion jewelry category. And we started our offline journey in 2015. Prior to that, we were mostly into the online segment, which we are still continuing with our own web portal, voila.com, and with the association of different marketplaces like Myntra, Amazon, Snapdeal, Flipkart, etc., where our association is still going on, and we are selling a good amount of jewelry on our associates platform. So when I talk about our offline expansion so far, as I mentioned, we opened our first store in November 2015 in Rajouri Garden, New Delhi, and that was a good success for us. And with those store opening over the time, one thing which we realized that our category or our products are smaller in size, so it is important to have a display density increased in our store space. When I say this, it means that the number of products which are on display are important for conversion into sales. So we do not require 700 or 800 or 1000 square feet store. 250 to 350 square feet store are a ideal size for our category, where we think that the display density is appropriate, and the customers or the consumer who are visiting our stores have a wide variety and quicker selection to make, so that we can convert that into the sales part. Apart from that, the second aspect was when we thought of introducing our kiosk concept into the shopping malls, and that was also again,
keeping in mind the display density part, and where we have taken kiosk space on lease from different malls within different malls in India. And you must have seen that in the atrium space in different shopping malls, those are, you know, smaller kiosks in the size of 8x8, 64 square feet, 200 square feet, where again, you know, the customer who are passing by, and most importantly, since our category is again, you know, a look and feel category, where, you know, the customer can come and browse our product. So those kiosk concepts were also introduced by us. And as of today, around 65 kiosks we are running in all India basis. The if I talk about the exclusivity, or, you know, why a consumer is should be attracted towards Voila when there are different options available. As I mentioned, that unorganized sector is dominating this market. So one of the USP of the brand is basically its design exclusivity, and where we have, you know, an edge over our competitors or over the, you know, unorganized market players. So the idea was that since we are into this fashion industry, and what attracts the customer most is the look and feel or the design of the product. And that's how we have created our in-house design studio in our corporate office at Jaipur, where we have a dedicated team who are constantly, you know, finding out or making new designs for different taxons continuously to give to our manufacturing unit or to our outsourced suppliers. So, for example, we had made Taj Mahal collection in past, where, you know, all the jewelry lines or different taxons within that collection was on the theme of the Taj Mahal. And it was a successful story in terms of the revenue numbers. So that was just an example. We, you know, introduce or we launch different collections based on theme. And the basic background or basic, you know, idea while creating any collection is basically art-inspired jewelry collection. So, in as you know, that India is a country of rich heritage and folk arts. If we see, you know, within our different states, we will find different kind of, you know, folk cultures and different kind of segments, where we can get inspired for creating different jewelry patterns or jewelry designs. And that is our motto, so that we, as a Indian brand, you know, promote the Make in India campaign or Make in India initiative, as well as we try to, you know, improve the current design structure of all the jewelry items, which are basically more on the traditional lines. So design exclusivity has been the forte of our company. And apart from that, one of the important aspects, as I mentioned, that affordability, so that even the, you know, any consumer who is visiting our store does not regard it as a premium segment, and it should be affordable to his you know, spending capacity. So keeping all these points in view, which are, you know, design exclusivity or affordability or the skin friendly nature of our jewelry, customers have regarded it as a, you know, one stop shopping destination for fashion jewelry segment. And we are expanding, you know, pan-India in different states, within, you know, FOCO stores and FOFO stores,
lot of new franchisee conversions which we have done in last 4 months, and even after post COVID scenario, as I mentioned that real jewelry has its own limitations in terms of the price points or the safety, but the fashion jewelry aspect, which is more on the fashion consciousness of consumers, we are fortunate enough to draw important customer attractions on a regular basis, be it online or offline, and we hope to increase our brand value over the period of time in the next couple of years. So as it was mentioned that we are planning to launch almost 5 stores per month minimum pan India basis. So by the time this 2021 ends, we will be having an addition of more 60 franchisee stores during this year. So I once again welcome all the participants, and for our franchisee support structure and how the model works, we have Mr. Krishnakant Pathak with us, so he can explain you how our model works, what are the key requirements, how the location selection is made, what are the financials or commercials involved, what are the key terms and policies, and any queries you can ask anytime, and I will be happy to answer that. So I will now give it to Mr. Pathak, who will take you through with the Voila franchisee opportunity presentation and Voila franchisee terms and conditions. Mr. Pathak. थैंक यू प्रशांत सर. गुड आफ्टरनून टू ऑल. जैसा कि प्रशांत सर ने अभी बताया कि हम लोग एक फ्रेंचाइजी मॉडल हम लोगों ने अभी स्टार्ट किया है, तो बेसिकली वोइला अभी जो फ्रेंचाइजी मॉडल ऑफर कर रही है वो फोफो मॉडल है. इट मींस फ्रेंचाइजी ओन फ्रेंचाइजी ऑपरेट. तो इस फ्रेंचाइजी मॉडल का जो सबसे पहला पार्ट होता है वो होता है लोकेशन. जो स्टोर हम लोग वहाँ पर लोकेशन में सेलेक्ट करते हैं, तो बेसिकली हम लोग दो फॉर्मेट में काम करते हैं. एक ईबीयू एक्सक्लूसिव ब्रांड आउटलेट, अनदर वन इज कियोस्क. आपने देखा होगा मॉल्स के अंदर जो ओपन काउंटर्स होते हैं, दैट कॉल अ कियोस्क मॉडल. तो बेसिकली हम लोगों को सबसे पहला पार्ट होता है लोकेशन का. तो फ्रेंचाइजी को जो लोकेशन वो अप्रूव कर रहे हैं, उनकी पिक्स उनकी डिटेल्स कंपनी के साथ शेयर करनी होती है. उसके बाद सर्वे टीम फिजिकल सर्वे के लिए वहां पर आती है, और उनका जो क्राइटेरिया होता है उसके अकॉर्डिंग सर्वे रिपोर्ट कंपनी को सबमिट की जाती है, और फाइनल रिपोर्ट अप्रूवल की कंपनी की तरफ से आती है. तो बेसिकली इसमें दो मेजर पैरामीटर्स होते हैं लोकेशंस के, कि हमारी जो लोकेशन है वो नियर बाई पॉपुलर एथेनिक अपेरल्स के जो ब्रांड है, एज लाइक डब्लू बीबा, ग्लोबल देसी, नीरू, गो कलर्स, इस तरह के आसपास के मतलब इस तरह के ब्रांड्स हमारे शॉप के आसपास होना चाहिए. शॉप मेन मार्केट के अंदर होनी चाहिए. और सेकंड जो मेन क्राइटेरिया है वो है शॉप का साइज. तो ईबीओ के लिए जो हमारा साइज की रिक्वायरमेंट होती है वो होती है 200 to 500 स्क्वायर फीट. और कियोस्क के लिए जो हमारी रिक्वायरमेंट होती है वो 50 to 100 स्क्वायर फीट की होती है. लेट सपोज मान लीजिए कि सर्वे रिपोर्ट पॉजिटिव आती है और आपकी लोकेशन अप्रूव हो जाती है, उसके बाद में जो नेक्स्ट स्टेप होता है वो होता है कंपनी के साथ में आप एग्रीमेंट साइन करते हैं, विच इज द पार्ट ऑफ द एलओआई, जिसमें सारी टर्म एंड कंडीशंस होती हैं फ्रेंचाइजी की. आपकी एलओआई साइन होने के बाद में आपका जो इन्वेस्टमेंट वाला पार्ट रहता है वो मैं आपको बता देता हूँ. तो सबसे पहला जो इन्वेस्टमेंट का अपना आता है वो होता है ब्रांड लाइसेंसिंग फी. में ये वन टाइम पेमेंट होता है लेकिन नॉन रिफंडेबल होता है. बेसिकली कंपनी जो आपको मार्केटिंग वीएम ऑपरेशंस के जो सपोर्ट देती है, हम लोग ब्रांड लाइसेंसिंग फी का उसमें 3 पार्ट्स में डिवाइड करके उसको लाइफ टाइम आपको सपोर्ट देते हैं इन तीनों पार्ट्स में. ब्रांड लाइसेंसिंग फी ये वन, मैंने जैसा कि आपको बताया कि ब्रांड लाइसेंसिंग फी वन टाइम पेमेंट है, नॉन रिफंडेबल है. ईबीओ के लिए 2 लाख रुपीज की होती है और कियोस्क के लिए 1 लाख रुपीज का होता है.
उसके बाद में सेकंड पार्ट आता है अपना इंटीरियर का, जिसको कि हम फिक्स्चर फर्नीचर बोलते हैं। तो फिक्स्चर फर्नीचर का जो इन्वेस्टमेंट होता है उसके अंदर क्या नाम है, अगर मान लीजिए कि आपका शॉप है उसका फ्लोरिंग सीलिंग और वॉल्स ओके है, तो हमारा जो उसमें इन्वेस्टमेंट आता है वो 1500 to 2000 पर स्क्वायर फीट का आता है। अगर मान लीजिए कि फ्लोरिंग सीलिंग और वॉल्स का काम कराना है तो वो 4000 पर स्क्वायर फीट के अराउंड में आता है। कंपनी इसमें आपको फ्लेक्सिबिलिटी देती है कि आप अपने लोकली इस चीज को कंस्ट्रक्शन करा सकते हैं या फिर आप वोयला के वेंडर से करा सकते हैं, लेकिन कंस्ट्रक्शन जो ब्रांड आपको लेआउट प्रोवाइड करेगा इंटीरियर का उसी के अकॉर्डिंग आपको उसमें कंस्ट्रक्शन कराना है। तो ब्रांड के जो सिविल इंजीनियर्स होते हैं, जो प्रोजेक्ट टीम होती है, वो आपको उसकी लेआउट प्रोवाइड करती है। इसके बाद में नेक्स्ट स्टेप आता है इन्वेंट्री का। बेसिकली इन्वेंट्री जो कि हमें डिस्प्ले करने के लिए चाहिए होती है, जो प्रोडक्ट्स हमें डिस्प्ले करने के लिए चाहिए स्टोर में, तो उसका जो पैरामीटर होता है वो होता है 4 lakh rupees पर 100 स्क्वायर फीट में उसकी कॉस्टिंग आती है, जिसमें कि अराउंड 800 प्रोडक्ट्स हमारे उसके अंदर आते हैं। तो अगर 100 स्क्वायर फीट का कोई स्टोर ओपन कर रहा है तो उसमें 800 यूनिट्स की हमें डिस्प्ले के लिए रिक्वायरमेंट होगी, और जिसकी कि ऑन एन एवरेज कॉस्ट 4 lakh rupees की होती है। आपका इन्वेंट्री का जो सिलेक्शन रहेगा वो थ्रू HTML होता है। ब्रांड आपको HTML शीट प्रोवाइड करता है, उसमें से फाइनल सिलेक्शन फ्रेंचाइजी का होता है, उसमें से आप सिलेक्शन देते हैं और वो उसका ऑर्डर बनके आपके पास आता है। इसके बाद में नेक्स्ट स्टेप होता है प्रॉप्स का, जिसको कि हम लोग डिस्प्ले मटेरियल बोलते हैं बेसिकली। तो ज्वेलरी को लगाने के लिए जो सपोर्टिंग डिस्प्ले मटेरियल चाहिए होता है, फॉर एग्जाम्पल नेकलेस को लगाने के लिए हमें बस चाहिए होते हैं, इयररिंग्स को लगाने के लिए टी स्टैंड चाहिए होते हैं, सर्विस ट्रे, ड्रिंक ट्रेज, ये जितना भी प्रॉप्स होता है ये आपको ब्रांड से ही परचेज करना होता है। इसकी कॉस्टिंग होती है 100 स्क्वायर फीट के स्टोर में 30 to 40,000 रुपीज की। लास्ट वन होता है आपके इन्वेस्टमेंट का जो पार्ट होता है आईटी एसेट्स का। आईटी एसेट्स में हमारा लैपटॉप, स्पैनर, प्रिंटर, EDC मशीन, ये सारे पार्ट्स रहते हैं। अगर आपके पास ये ऑलरेडी अवेलेबल है तो कंपनी अपना सॉफ्टवेयर उसमें इंस्टॉल करती है, नहीं तो आप कहीं से भी वो बाय कर सकते हैं। तो ये आपका इन्वेस्टमेंट वाला पार्ट था। इसमें जो आपके इन्वेस्टमेंट मैंने आपको बताया तो वो सारे पार्ट्स इसमें कवर हो चुके हैं। अब आता है आपका मार्जिन वाला पार्ट। तो इसमें जो आपका मार्जिन रहता है वो रहता है 40%। लेट सपोज मान लीजिए कि किसी प्रोडक्ट की वोयला की प्राइस 100 rupees है, तो अगर आप एज अ फ्रेंचाइजी उसको कंपनी से खरीदेंगे तो वो आपको 60 rupees का पड़ेगा इंक्लूडिंग GST, और जब आप उसको सेल करेंगे तो 100 rupees का करेंगे तो आपको 40 rupees का उसमें मार्जिन होगा। ये मार्जिन आपका 40% जो होता है वो फिक्स होता है। मान लीजिए कि एक प्रोडक्ट पे अगर फर्दर डिस्काउंट फिर से एप्लीकेबल होता है तो वो पूरा का पूरा डिस्काउंट कंपनी बेयर करती है, आपको 40% डिस्काउंट फिक्स मिलता है थ्रू क्रेडिट नोट। इसके बाद में आपका इन्वेंट्री करेक्शन का पार्ट आता है। इन्वेंट्री करेक्शन से मतलब मान लीजिए कि हमारे पास स्टोर में कोई नॉन सेलिंग इन्वेंट्री है जो सेल नहीं हो पा रही है, तो उसके लिए कंपनी एक साल में 2 बार एंड ऑफ सीजन सेल लगाती है। जुलाई अगस्त में फर्स्ट टाइम होता है, फर्स्ट USS लगता है, दूसरा लगता है दिसंबर जनवरी में। जैसे अभी हमारा एंड ऑफ सीजन सेल चल रहा है, तो बेसिकली एंड ऑफ सीजन सेल में हम लोगों का यही ट्राई रहता है कि हम लोग जो नॉन सेलिंग प्रोडक्ट्स हैं उन पे हैवी डिस्काउंट दे करके उनको सेल आउट करने की कोशिश करें। लेट सपोज मान लीजिए फिर भी कुछ इन्वेंट्री हमारे पास रुक जाती है, नहीं सेल हो पाती है, तो कंपनी आपको उसमें फ्लेक्सिबिलिटी देती है कि आप साल में 2 बार जब एंड ऑफ सीजन सेल आपकी लगी हुई है, तो आपने लेट सपोज फर्स्ट एंड ऑफ सीजन सेल तक टोटल 10 lakh rupees की बाइंग की हुई है, तो उसका 20% मतलब 2 lakh rupees का माल आप कंपनी को वापस कर सकते हैं, उसकी जगह फ्रेश इन्वेंट्री ले सकते हैं। सेम एक्टिविटी होती है आपकी फर्स्ट एंड ऑफ सीजन सेल के बाद और सेकेंड USS तक। तो अगर मान लीजिए फिर से आपने 10 lakh rupees की बाइंग की तो फिर से आप 20% का करेक्शन करा सकते हैं। इसका मतलब ये है कि साल में 2 बार आपको अपनी इन्वेंट्री को करेक्ट कराने का, रिफ्रेश कराने की ऑप्शन मिलते हैं इसमें। इसके बाद में आता है कि कंपनी आपको क्या क्या सपोर्ट करती है। तो सबसे पहला सपोर्ट आता है मार्केटिंग सपोर्ट। तो कंपनी आपको जो मार्केटिंग सपोर्ट देती है इसमें, जैसे मान लीजिए कि आपका जो एरिया है, आपका जो सिटी है, उसके अंदर जो जो मार्केटिंग एक्टिविटी वर्किंग होती है वो हम पूरा उसका प्लान बनाते हैं, आपके साथ शेयर करते हैं। तो जब आप एग्रीमेंट साइन कर रहे होंगे तो आपके एरिया के लिए और आपके स्टोर के लिए क्या क्या मार्केटिंग एक्टिविटीज
हमारे द्वारा कराई जाएंगी, वो पूरी आपको एक लिस्ट मिलती है, कैलेंडर मिलता है, जिसमें मैं आपको बेसिक बेसिक बता देता हूँ। जैसे मान लीजिए कि लीफलेट डिस्ट्रीब्यूशन होता है, SMS ब्लास्ट होता है, सोशल मीडिया के थ्रू प्रमोशंस होते हैं, ये सारी एक्टिविटीज हैं जो टाइम टू टाइम हम लोग कराते रहते हैं, जिसका कि कोई कॉस्टिंग आपसे नहीं लिया जाता है, वो सारा का सारा हम लोगों का बेयरिंग करना होता है। उसमें अगर आपका कुछ एडिशनल होता है तो वो आप चार्जेस देके करवा सकते हैं। नेक्स्ट उसमें आता है जो स्टाफ आप रखते हैं, स्टाफ की ट्रेनिंग का पार्ट वॉयला का रहता है। उसमें मान लीजिए कि स्टाफ हायरिंग में भी अगर आपको कुछ हेल्प चाहिए तो वॉयला के जो HRs हैं वो हेल्प करते हैं स्टाफ की हायरिंग में। सैलरी का पार्ट जो होता है वो फ्रेंचाइजी का रहता है, लेकिन ट्रेनिंग होती है हमारी, तीन पार्ट में ट्रेनिंग होती है, सेल्स की, प्रोडक्ट की और VM की ट्रेनिंग, जो कि हम स्टाफ को हैंडओवर करने से पहले देते हैं। और ये हर 3 मंथ्स में इसको पॉपअप ट्रेनिंग होती है, मतलब स्टाफ को रिफ्रेश कराने के लिए, न्यू जो कलेक्शंस आए हैं उनकी नॉलेज देने के लिए, और जो अभी तक उनको ट्रेनिंग दी गई है उसका क्या आउटपुट है, वो कैसे सेल कर रहे हैं, वो हर 3 महीने में वो ट्रेनिंग उनकी हम लोग कराते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट आता है पैकेजिंग मटेरियल। तो पैकेजिंग मटेरियल बेसिकली क्या होता है, जो कि हम कस्टमर्स को सेल के टाइम पे प्रोडक्ट जब हम सेल करते हैं वो देते हैं। तो इसके अंदर पैकेजिंग मटेरियल के अंदर कैरी बैग, बॉक्सेस, पॉलिथीन कार्ड्स और प्रिंट रोल आते हैं, जो कि हम लोग फ्री ऑफ कॉस्ट जब आप इन्वेंट्री का ऑर्डर देते हैं उसके साथ में जितना पैकेजिंग मटेरियल रिक्वायरमेंट होता है वो हम प्रोवाइड करते हैं, जिसकी की कॉस्टिंग कंपनी की होती है, फ्रेंचाइजी की नहीं होती है। इसके बाद में आपका कुरियर का जो ट्रांसपोर्टेशन का चार्जेस होता है, अगर मान लीजिए कि आपने अपनी तरफ से कुछ वॉयला को भेजा है तो उसका कुरियर चार्जेस आपको बेयर करना है, लेकिन कंपनी आपको जो भी भेजेगी उसका कुरियर चार्जेस वॉयला का रहता है, ब्रांड का रहता है। ये है बेसिक पॉइंट्स इस फ्रेंचाइजी मॉडल के। इसमें जो भी आपकी क्वेरी